तो हेलो भाई लोग, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे। तो यहाँ पे 2 बाथरूम में काम करने वाले हैं, प्लम्बर वाला पानी वाला काम जो होता है। और यहाँ पे कुछ शायद 2 बेसिन लगाना था हमको। और ये वीडियो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा नहीं तो कम से कम भी 15 दिन पहले का होगा। वीडियो पड़ा था, एडिट नहीं किए थे, इस कारण से आज टाइम मिला तो एडिट करने के लिए बैठ गए हैं। तो अब देखिए यहाँ से, और ये कुछ बाहर का बेसिन जो है इसका पॉइंट से हम लोग डाल रहे थे। बाहर में जो पॉइंट आप देखे थे उसका पॉइंट है ये। तो कटिंग करके मेजरमेंट करके काट करके हम लोग डाल रहे थे। और ये कुछ बाहर के साइड आपको दिखाते हैं, इस तरह से हम लोग डाल रहे थे। और यहाँ पे बहुत ही अच्छा काम कर रहे थे। तो आप सिर्फ देखिए, एंजॉय कीजिए। नल वगैरह जो लगाएंगे, इसका पॉइंट्स डालेंगे, शावर वगैरह का, वो सब एंजॉय कीजिए। और ज़्यादा बोलेंगे नहीं, आप आराम से देखिए, वीडियो को थोड़ा फास्ट ही कर देंगे। और जहाँ जहाँ देखने वाला है वहाँ वहाँ स्लो रहेगा, आप सीखिए। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरह का वीडियो को आपको अगर यदि अच्छा लग रहा है तो फिर फॉलो भी कर लीजिएगा, फेसबुक में है तो। और इंस्टा पे तो थोड़ा थोड़ा ही वीडियो जाएगा, पूरा लंबा वीडियो तो जाता नहीं है। तो इस कारण से आप देख लीजिएगा अपने हिसाब से, अगर आपको अच्छा लगता है तो फिर सब्सक्राइब फॉलो ज़रूर कीजिएगा। और यहाँ पे जो है कल कुछ थोड़ा बहुत काम कर चुके थे, तो आज दूसरा दिन है। यहाँ पे ये बताना भूल गया आपको, कल थोड़ा सा सामान नहीं आया था, सामान लिख करके थोड़ा बहुत जो अपना काम था वो कर दिए थे। और आप देख सकते हैं हमारे गिरिडीह साइड इस तरह का काम होता है पानी वाला में। और कुछ यहाँ पे वायरिंग का भी काम है, तो आप देख लीजिएगा, आगे वीडियो में दिख जाएगा आपको। तो ठीक है भाई लोग, आप लोग एंजॉय कीजिए, देखिए। आपको पसंद आ रहा है तो फिर लाइक और फॉलो ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और गिरिडीह साइड अपना काम करवाना चाहते हैं हमसे तो आप कांटेक्ट भी कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में अपना कांटेक्ट वगैरह सब कुछ मिल जाएगा आपको। तो ठीक है भाई लोग, धन्यवाद। आप लोग देखिए, आराम से एंजॉय कीजिए।